होली के एक दिन पहले होलिका दहन किया जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार होलिका दहन की राख बेहद ही चमत्कारी होती है, जिसके कुछ उपाय करने से आप अपने जीवन में कई जादुई बदलाव ला सकते हैं। आइए जानते हैं कि क्या है वे उपाय। अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए होलिका दहन की राख घर ले आएं और इसे पूरे घर में छिड़क दें। ऐसा करने से घर का वास्तु दोष दूर हो जाता है और आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। यदि आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार का सामना कर रहे हैं, तो होलिका दहन में एक पान में एक बताशा और 2 लौंग रखकर अर्पित करें और इस राख का टीका बीमार व्यक्ति के शरीर में लगा दें। ऐसा करने से रोगों से मुक्ति मिलती है। यदि आप प्रमोशन पाना चाहते हैं, तो होली की राख को लाल कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी या पर्स में संभाल कर रखें। ऐसा करने से आपकी आय में बढ़ोतरी होगी और जीवन भर आपको धन की कोई कमी नहीं होगी।